Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online English classes of LSRW. बच्चों, अभी तक हमने 13 पार्ट कंप्लीट कर लिए, जो कि हम लोग सीख रहे थे साउंड ऑफ टू वॉवेल्स टुगेदर। जब दो वॉवेल्स इकट्ठे रहे तो कैसी साउंड आती है। तो आज जानते हैं उन्हीं दो वॉवेल्स जब एक साथ रहते हैं तो कैसी आवाज़ आती है। वो है ओ और आई, साउंड ऑफ ओ आई। जब इस तरह किसी वर्ड में रहे तो ओई या फिर ओई, इन दोनों में से आपको कुछ भी उच्चारण कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, कुछ देखते हैं, कुछ वर्ड्स जिसमें ओ आई लगा हुआ हो। जैसे SOIL, इसको आप बोलेंगे सॉइल, ऐसे बोलें या फिर सॉइल। सॉइल एक ही तरह की आवाज आएगी, आप दोनों में से कोई भी बोले सॉइल सॉइल, ठीक है। सॉइल मीन्स मिट्टी होती है। और ये है फॉइल। फॉइल फॉइल मीन्स होती है पन्नी। हाँ, जब आप होटल वगैरह में जाते हैं, पार्सल मंगाते हैं तो फॉइल करके आपको देता है पार्सल में, वो फॉइल है। फॉइल मीन्स पन्नी। और ये है आपका कॉइल। कॉइल कॉइल मीन्स होती है वो तार की कुंडली। अब बोलेंगे कुंडली क्या है? कुंडली होती है वो घेरा घेरा, जब तार रहती है ना घेरी हुई इस तरह के गोल गोल, तो उसको हम लोग बोलते हैं कॉइल, ठीक है। अच्छा, दूसरा है OIL, ऑयल। ऑयल ऑयल मीन्स तेल। हाँ, केरोसिन ऑयल। इसके बाद ये है JOIN, इसको पढ़ेंगे ज्वाइन। ज्वाइन मीन्स शामिल होना, हाँ, मिलना। बोलते हैं आई एम गोइंग टू ज्वाइन मैथ्स क्लासेस, आई एम गोइंग टू ज्वाइन ऑनलाइन क्लासेस। कॉइन, COIN, इसको पढ़ेंगे कॉइन। कॉइन मीन्स सिक्का। 1 रुपये कॉइन, 2 रुपये कॉइन, 1 रुपये का सिक्का, 2 रुपये का सिक्का। अगला है, आप देखें ऑइंटमेंट। ऑइंटमेंट ऑइंटमेंट देखिए, ऑइंटमेंट इसका मतलब होता है मरहम। हाँ, आप बाम वगैरह लगाते होंगे, पेन बाम, पेन गो वगैरह वगैरह कुछ, तो वो जो हम लोग लगाते हैं, मालिश करते हैं, वो एक डब्बे में होता है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑइंटमेंट। ये है SPOIL, स्पॉइल। स्पॉइल स्पॉइल मीन्स नुकसान। स्पॉइल मीन्स बर्बाद करना, ठीक है बच्चों। हाँ, आगे है BOIL, इसको पढ़ेंगे बॉयल। बॉयल ठंडे के समय में बोलते हैं चलो बॉयल अंडे खाते हैं, तो बॉयल मीन्स उबला हुआ, उबलना। बॉयल मीन्स उबलना। और कभी कभी डॉक्टर्स के पास आप जब जाएंगे फोड़े फुन से लेकर के, तो डॉक्टर बोलते हैं ये बॉयल कब से हुआ है, मतलब फोड़ा। बॉयल मीन्स फोड़ा भी होता है। और आगे देखते हैं होइस्ट। होइस्ट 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 मीन्स होता है फहराना, झंडे फहराना, तिरंगा झंडा। और ये होता है नीचे से ऊपर जो झंडा उठाया जाता है, वो वही प्रक्रिया को बोलते हैं होइस्ट, है ना। होइस्ट मीन्स झंडे फहराना। अगला है, यहां देखें आप, पॉइंट। पॉइंट पॉइंट मीन्स बिंदु। हाँ, पॉइंट मीन्स बिंदु।
जिसकी न लंबाई होती है न चौड़ाई होती है, बस सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु होती है। और पॉइंट का मतलब नुकीला भी होता है, जो पतला होता है बहुत, जैसे सुई नुकीली होती है ना, तो बोलते हैं सुई का पॉइंट, पेन का पॉइंट, कलम की। उसके बाद आगे देखें आप, ये है एंड्रॉइड। आप देखें जहां पे OID है वहां ड्रॉइड हो गया ना, एंड्रॉइड। जो स्मार्ट टाइप के फ़ोन होते हैं जिसमें व्हाट्सएप चलता हो, फेसबुक चलता हो, इंस्टाग्राम चलता हो, ट्विटर चलता हो, वीडियोस भेजे जा सकते होंगे, SMS, MMS, ये सारी चीज़ें भेजे जा सकते हैं, जिसमें है ना हम लोग उसमें गैलरी होती है, उसमें मेमोरी कार्ड होती है, उसमें हम लोग वीडियोस देख सकते हैं, मैक्स प्लेयर होता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसको हम लोग बोलते हैं एंड्रॉयड फ़ोन, एंड्रॉयड मोबाइल। तो एंड्रॉयड, तो सब में आपने देखा उच्चारण जो है वो होता है ओई या फिर ओई, ठीक है, ओई, दोनों में से कुछ भी करें बराबर है, ठीक है बच्चों। तो ये था साउंड ऑफ OI। उम्मीद है आप लोगों ने इन शब्दों को पढ़ना सीख लिया होगा और टेस्ट के लिए रेडी रहिए। मैं जल्द ही आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन तैयार करूंगा और आप लोगों को दूंगा कि कैसे इसको उच्चारण करेंगे, उसमें ऑप्शंस रहेंगे। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कक्षा के अगली वीडियो में कुछ नए साउंड के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।